तुलसी दलमेव अंत काले मोक्षम, है ना। अंत काल में नोटों से मोक्ष नहीं मिलता, तुलसी दल से, है ना। करो भगवान इस भाग्यो दिखो कना असी तुसी भी ये करिए, अनुकरण करिए। इयां साढ़े खेतों च ये चीज़ां लगन, मंगो भगवान ते सुख। ओम द्यौः शांति अंतरिक्षैवं शांति पृथ्वी शांति आपः शांति औषधयः शांति वनस्पतयः शांति विश्वे देवा। तुसां उस वास्ते लगा दे, यानी धनागम, रोटी रुचि पैसा। पर इस बहाने तुहाड़ा अलौकिक और अध्यात्म जीवन भी बनादा। हर घर विच पुराने शास्त्रों च लिखिया हर घर च तुलसी होए। ये नहीं है भी बुरे जानवर नहीं आते तुलसिया दे, बुरे मानू भी नहीं आते उस घर। इस घर तुलसी होंदी, अपना निवारण करा करा पहले। जब आपके घर में तुलसी होगी, हर आदमी का कर्तव्य है खेतों में भी लगाओ और इसके अंदर गंदगी मत फैलाओ, गंदगी मत फैलाओ, गंदा पानी मत फेंको। गौ का गोबर डालते हो पवित्र है। हरि ओम मो मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ ध्वज मंगलम पुंडीकाक्ष मंगलाय तनो हरि। ओम तुलसी देव्यै नमो नमः, सर्वदेव्यै नमो नमः। जय भगवान। चढ़ा दिया बच्चा, मनु ले लिया उन्होंने फिर सारे चढ़ाए। अच्छा याद जोड़ने जरा आरती प्रभु दा